देखिए ये भद्रकाली मंदिर का नज़ारा है। भद्रकाली मंदिर में जो नदी है उसमें पुल तक पानी आ चुका है। देखा जाए बस 5 फीट से 2 फीट ही दूरी बची हुई है पुल टच करने में। देखिए भीड़। ये पानी आज लगता है लगभग कितने सौ साल के बाद पानी ऐसा आया है। देखिए।